दोस्तों, आज मैं आपको खांसी के लिए अचूक नुस्खा बताऊंगी जो खांसी के लिए रामबाण है। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिया दुबे आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल यूपी की रसोई में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही आसान सा नुस्खा बताने वाली हूँ। ये नुस्खा आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा और बिल्कुल आसानी से आप इस नुस्खे को तैयार कर सकते हैं। घर के ही कुछ चीज़ों से आप इस नुस्खे को बना सकते हैं। तो चलिए हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। नुस्खा बताने से पहले आपसे खांसी के बारे में बता देती हूँ। खांसी श्वास के ऊपरी हिस्से में होने वाली इन्फेक्शन है। ये गले के आसपास के हिस्से पर असर डालता है। इन्फेक्शन के कारण ऐसा लगता है कि गले में कुछ फंसा हुआ है और बॉडी उसे बाहर निकालने में लगा हुआ है। इसे ही खांसी होना कहते हैं। खांसी का एक सबसे बड़ा कारण इन्फेक्शन होता है। जुकाम, बुखार, फ्लू, निमोनिया, इस तरह की जो इन्फेक्शन वाली बीमारियां होती हैं उनसे खांसी हो जाती है। आजकल तो कई तरह के केमिकल से भी इन्फेक्शन होती है। श्वास की नली में सूजन के कारण भी खांसी हो जाती है, जिसमें खांसी के साथ रंगीन कफ निकलता है। दमा, अस्थमा के कारण से भी खांसी हो जाती है। बच्चे और बड़े सभी लोगों में खाने की आदतें सही न होने के कारण भी खांसी हो जाती है। सबसे ज़्यादा बहुत ठंडी और बहुत गर्म चीज़ें एक साथ खा लेते हैं या फिर बाज़ार में रखी खुली हुई जैसे चाट, पकौड़ी खा लेते हैं। इससे तुरंत खांसी हो जाती है। बहुत से लोगों को एसिडिटी होती है। ऐसे में एसिड पेट के ऊपर जाती है और गले तक पहुंच जाती है। इससे गले में इरिटेशन होती है और खांसी हो जाती है। खांसी के लिए नुस्खा बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ तुलसी लेनी है। दोस्तों, किसी भी तरह की खांसी हो, तुलसी सबसे बढ़िया दवा है। तुलसी शरीर में फैले हुए जहरीले चीज़ों को पूरी तरह से बाहर करता है, ख़त्म कर देता है। 7-8 पत्ते तुलसी के पत्ते को तोड़ लेना है और उसके बाद उसे साफ पानी से धुल लेना है। धुल करके थोड़े से पानी के साथ तुलसी को पीस लेना है। पीसने के बाद उसे छन्नी से छान लेना है, जिससे तुलसी का रस आसानी से निकल जाएगा। जो सब तरह की खांसी को दूर करने की अचूक दवा है। तुलसी के पत्तों का 1 चम्मच रस लेना है और 1 चम्मच शहद लेना है। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और मिक्स करके शहद और तुलसी के रस को दोनों मिक्स करने के बाद चाट लेना है। शहद खांसी को ख़त्म करता है और दूसरे ये गले में एक लेप की तरह काम करता है, जिससे खांसी में चीज़ों को निगलने में मदद करता है। खांसी से गला अंदर से छिल गया हो तो उसको भी ठीक करता है। लेने का तरीका, इसे सुबह खाली पेट पीना है, सबसे अच्छा रहेगा। इसे सुबह लेना चाहिए। यदि खांसी ठीक नहीं हो रही है, खांसी ज़्यादा है, तो सुबह शाम दोनों टाइम लेना है, नहीं तो एक टाइम लेना है। छोटे बच्चों को खांसी में यह नुस्खा बनाकर दे सकते हैं। 1 से 3 साल के बच्चों को 1/4 चम्मच तुलसी के रस में 1/4 चम्मच शहद मिला करके देना है। आप जिसको भी दें, आधे आध शहद और आधे आध तुलसी का पत्ता के रस मिलाकर देना है। 7-8 साल के बच्चों को आधा चम्मच रस और आधा चम्मच शहद मिलाकर देना है। इस तरीके से इस नुस्खे को आप आसानी से बना करके बच्चों को पिलाएं, बड़ों को पिलाएं, आप खांसी से छुटकारा पाएं। यदि आप हेल्थी रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे तो अपने जीवन में मस्त रहेंगे। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे इस चैनल की लेटेस्ट अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर। बाय बाय।